अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज वेदर जो है वो बहुत अच्छा हुआ है, तो बहुत मज़े का जो है वो मौसम हो रहा है। बादल आए हुए हैं बहुत ज़्यादा और हल्की हल्की जो है वो बारिश हो रही है। तो ऐसे मौसम में जो है वो हम लोग बनाएंगे आज पकौड़े। तो जो है वो पकौड़े फटाफट बनाएंगे हम लोग और साथ में चाय बनाएंगे। चलें फिर हम अपने किचन में चलते हैं। ये देखें जी, आज जो है मज़ेदार सा मौसम है और इसके लिए हम मज़े के जो हैं वो पकोड़े बनाएंगे। मेरे पास थोड़े से आलू थे घर पे और एक शिमला मिर्च लिया मैंने, 2 से 3 जो है मेरे पास सब्ज़ मिर्चें हैं, ऑनियंस हैं। इनको हम फटाफट से कटिंग करेंगे और फिर इनको हम लोग पकौड़े जो हैं वो बनाएंगे जल्दी से। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें जी, सारी जो चीज़ें थी उनको मैंने कटिंग कर ली है। मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, क्योंकि बारिश हो रही है और बादल जो है वो बहुत ज़्यादा आए हैं। ठीक है, तो ये प्याज जो है इसको मैंने कटिंग कर लिया। शिमला मिर्च, आलू, इसमें 2-3 सब्ज़ मिर्चें काटी हैं, साथ में धनिया था। अब इसके अंदर चंद स्पाइसेस डालेंगे। इसमें जाएगा नमक टेस्ट के मुताबिक। ठीक है, इसमें मैंने नमक ऐड कर दिया। इसके बाद इसके अंदर ऐड कर दूँगी सूखा धनिया का पाउडर। ठीक है, आप चाहें तो साबुत धनिया जो है वो भी डाल सकते हैं, आपके अपनी चॉइस है। जो है बच्चे जो है वो नहीं पसंद करते साबुत, तो इस वजह से मैं मसाला धनिया पाउडर सॉरी जीरा पाउडर, इसको मैंने जो है भून के ग्राइंड करके रखा हुआ जो है खाने में बहुत अच्छी होती है। इसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। उसके बाद इसके अंदर ऐड करूँगी थोड़ा सा साबुत जीरा। ठीक है, इसके बाद इसके अंदर मैं ऐड करूँगी दाल मिर्ची। और अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी बेसन। ये देखें जी, ये मेरे पास बेसन है। 2 से 3 बड़े चम्मच जो हैं वो सालन वाले जो चम्मच होते हैं वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए बेसन के। और इसके अंदर मैं डालूँगी थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट, 1 टेबलस्पून जो है इसके अंदर मैंने लहसुन का जो पेस्ट ऐड कर दिया। इसको ऐड करके देखिएगा, आपको फ्लेवर बहुत मज़ेदार आएगा। हम इन सब चीज़ों को जो है वो हम मिक्स करेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी, जितनी ज़रूरत होगी पानी ऐड करेंगे और इस सारे बैटर को जो है वो मिक्स करूँगी और उसके बाद हम बनाएंगे अपने मज़ेदार से पकौड़े, फ्राई करेंगे। ठीक है, ये देखें जी, बैटर जो था वो मैंने मिक्स कर लिया था। ठीक है, ऑयल यहाँ पे जो है वो हमारा गर्म हो चुका है। ठीक है, तो अब इसके अंदर जो है वो 1 बाय 1 हम लोग इसमें पकौड़े ऐड करेंगे। और यहाँ पे देखें जी, दूसरी तरफ जो है वो ये चाय का पानी जो है वो मैंने ऊपर रख दिया है, क्योंकि पकौड़ों के साथ चाय तो लाजमी है। ठीक है, तो अब हम अपने पकौड़े जो हैं वो इसमें ऐड करते हैं। पकौड़े जो हैं कई लोग चम्मच से भी डालते हैं, लेकिन मैं हाथ से डालती हूँ। हाथ से जो है पकौड़े ज़्यादा अच्छे जो है उनसे। और इन पकौड़ों में जो है वो मैंने बेसन जो है वो कम रखा है। जितना बेसन आपका कम होगा उतने पकौड़े आपके क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे। सारे पकौड़े जो है वो आप इसके अंदर ऐड करें और ऑयल जो है वो एकदम से आपका ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए कि ये ज़्यादा उनको ज़रा नॉर्मल सी जो है क्रिस्पी फ्राई करना है। और इधर जो हमारी चाय है उसमें उबाल जो है ये देखें आ चुका है। तो अब इसके अंदर हम लोग ऐड कर देंगे दूध और जब तक
पकौड़े रेडी होंगे, साथ में चाय जो है वो भी तैयार हो जाएगी। ये देखें जी माशाल्लाह से कितना प्यारा सा कलर जो है वो पकौड़ों का आ गया और दूसरी तरफ जो है वो चाय भी हमारी बॉयल हो रही है। ठीक है, तो इसको आप जो थोड़ा सा और गोल्डन कलर कर देंगे और उसके बाद इसको डिश आउट करेंगे। इसके साथ आप आम की चटनी, मैंने एक आपके साथ रेसिपी शेयर की थी, आम जो है उसके साथ प्याज और आम मिर्ची की चटनी बनाई थी, उसके साथ आप पकौड़ों को सर्व करें। और अगर नहीं तो आप ऐसे के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगेंगे ये क्रंची से जो हमारे पकौड़े हैं वो बनने वाले हैं बस। देखें जी माशाल्लाह से ये हमारे गर्मा गर्म पकौड़े और साथ में चाय जो है वो बन के तैयार है। तो अगर आपको हमारी वीडियो जो है वो पसंद आई है तो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर किया करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए